हेलो दोस्तों, ये है Hyundai Aura की पूरी स्टीयरिंग असेंबली अंदर वाली जो आरजू होता है। और इसके अंदर साउंड प्रॉब्लम है। तो इसके अंदर कहाँ कहाँ साउंड हो सकता है। एक ये जिसके पिनियन होते हैं, इसमें आवाज़ आती है, ये कट जाते हैं। एक यहाँ पे क्रॉस है इसका। और एक आवाज़ इसकी होती है यहाँ पे जो बैरिंग होता है, इसमें प्ले आ जाती है, ऊपर नीचे होता है ये। तो इस चीज़ को चेक करें। और एक होता है यहाँ पे इसका मोटर वाला जुगाड़ जो आरजू, इसके अंदर भी अगर प्रॉब्लम होती है तो आवाज़ आती है।